दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Huawei P30 Pro मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका बैक ढक्कन खोल दें। बैक ढक्कन खोलने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उस वीडियो को देखकर आपको तरीका बताया होगा कि किस तरह आपने इसका बैक ढक्कन खोलना है। तो दोस्तों बिल्कुल उसी तरह आपने इसका बैक ढक्कन खोलकर इसके नीचे इसे वाले जो पेच है ये खोल दे और इसका ये कवर हटा दें। तो दोस्तों कवर हटाने के बाद इसके ये जैक निकाल दे। ये चार्जिंग फ्लेक्स स्ट्रिप वाला, इसमें चार्जिंग पोर्ट लगा हुआ है, तो उसके ये चार्जिंग पोर्ट जो है इसको भी निकाल दे। उसको निकालने के बाद इसके ये जैक निकाल दे, ये लाउड स्पीकर वाला और फिंगरप्रिंट सेंसर वाला। उसके बाद एंटीना का जो केबल है ये निकाल ले और इसको थोड़ा सा खींच ले, लाउड स्पीकर से हटा दे। अब लाउड स्पीकर पर जो पेच लगे होते हैं इन पेचों को खोल दे। पेच खोलने के बाद लाउड स्पीकर पर ट्राई करें कि ये निकल रहा है कि नहीं, लेकिन ये दोस्तों ये नहीं निकलेगा क्योंकि इसके ऊपर ये सब बोर्ड लगा होता है, तो उसको भी हमने निकालना है। अभी सब बोर्ड से हम सिम ट्रे निकाल लेते हैं क्योंकि इसी में हमारा सिम जैक होता है। अगर आप सिम ट्रे नहीं निकालोगे और इसी तरह सिम ये सब बोर्ड को निकालोगे तो इससे आपका सिम जैकेट भी ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों अब इसका ये सब बोर्ड निकाल लेते हैं, लेकिन इसके ऊपर ये एंटीना वायर का जैक लगा होता है, तो इसको खोल ले और इसको हटा दे। अभी ये सब बोर्ड निकाल दे और इसको एक साइड पर रख दे। तो अभी हमारा ये लाउड स्पीकर निकल जाएगा और इसी साइड से आपने थोड़ा सा ज़ोर लगा ले तो ये इसी साइड से आसानी से निकल जाता है। ये पहली दफ़ा खोलने में थोड़ा सा सख्त होगा, तो इसके साथ एहतियात करना है, इसको ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है। तो ये हमारा लाउड स्पीकर हो गया है दोस्तों। अगर इसकी आवाज़ स्लो हो तो इसको साफ़ कर दे, या आवाज़ पट रही हो बिल्कुल काम नहीं करो तो इस दौरान आपने इसको तब्दील करना पड़ेगा। अभी इसमें दूसरा लाउड स्पीकर लगा ले और बिल्कुल उसी तरह फिट कर ले जिस तरह आपने इसको इससे निकाला था। और इसके बाद इसमें सब बोर्ड लगा ले, लेकिन इसके नीचे एंटीना केबल और ये जैक वगैरह नहीं आने चाहिए, ये रिबन वगैरह इसके ऊपर आने चाहिए। इसके नीचे सब बोर्ड को लगा ले और इसके ऊपर एंटीना केबल का जो जैक है ये लगा ले। और ये जो रिबन है ये एक लाउड स्पीकर रिबन होता है और एक फिंगरप्रिंट सेंसर का रिबन होता है, तो उसके जैक भी लगा ले और इसमें एंटीना केबल को सही तरह से लेकर जाए। इसके लिए मखसूस जगह बनी होती है, उसी में लेकर जाना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ये बाहर हुआ तो फिर इस पर बैक कवर नहीं फिट होगा। अभी इसमें चार्जिंग पोर्ट को घुसा दे। ये ऊपर से आप नीचे लेकर जाए तो ये सही तरह से फिट हो जाएगा। ये सबको सही फिट करना है, अगर थोड़ा सा भी ये टेढ़ा वेढ़ा हुआ या बाहर हुआ तो ये फिर मसला पैदा करेगा। उसके बाद ये जैक लगा दे चार्जिंग फ्लेक्स स्ट्रिप वाला और इसमें सिम ट्रे डाल दे। सिम ट्रे बाद में भी आप डाल सकते हो। और दोस्तों उस पर आपने वही कवर लगाना है जो आपने इससे उतारा था। कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्किन में चले जाएंगे और आपकी स्किन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इसको गम देकर इस पर ये बैक कवर फिट कर दे। तो दोस्तों वीडियो देखने का